हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मेरा नाम है राहुल और मेरे इस चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज है मेरे पास एम वसाको। ये एक IMPCL कंपनी का एक प्रोडक्ट है और इसके बहुत से हेल्थ बेनिफिट हैं। चलिए आज हम जान लेते हैं। तो इसका मेन बेनिफिट ये है कि ये कफ कोल्ड के लिए रामबाण है। और मैं सरकारी अस्पताल में गया था, वहाँ पे मुझे कफ कोल्ड की समस्या थी तो उन्होंने मुझे ये सिरप लिखा। इसका दूसरा बेनिफिट ये है कि ये जो लंग के एयरवेज होते हैं वहाँ पे म्यूकस फंसा होता है, तो उस म्यूकस को निकाल देता है लंग एयरवेज से। तो आपका लंग साफ हो जाता है और आपको सांस लेने में आसानी होती है। आपका जो गला होता है उसको आराम देता है ताकि आपके गले में इरिटेशन ना हो, कोई भी खरोश ना हो और आपका गला आसानी से काम कर पाए, आप आसानी से बात कर पाएँ। आपके चेस्ट में कोई कंजक्शन होता है यानी चेस्ट में दर्द होता है या दिक्कत होती है तो उसमें भी इसको लिखा जाता है डॉक्टर के द्वारा। और सांस की रिलेटेड जो भी दिक्कत होती है, जैसे ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है, तो उसमें ब्रीदिंग को आसानी से आने जाने देता है ये। इसके एक और गुण है जिसे हम कहते हैं एंटी इन्फ्लेमेटरी, यानी कि अगर आपको कहीं इन्फ्लेमेशन हो रही है यानी कि आपकी सूजन हो रही है तो उसमें भी इसको लिखा जाता है। इसके पास एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी भी है, यानी कि अगर रेस्पिरेटरी कोई इन्फेक्शन हो रहा हो तो उसमें भी डॉक्टर के द्वारा इसको लिखा जाता है। चलिए इसके हम और जानकारी ले लेते हैं कि इसमें क्या कॉम्पोजिशन मिला रखा है। इसमें कॉम्पोजिशन की बात की जाए तो वसा, हरिताकी, श्रृंगवर, शुद्ध नरसन, जला, शुगर और पुदीना और ये सब चीज़ें मिला के इसको मैन्युफैक्चर किया गया है। और बात की जाए कि इसको यूज़ कैसे करना है, वैसे तो यहाँ पे लिखा गया है एज डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन, बट एक नॉर्मल तौर पे अगर मैं बात बताऊँ तो एडल्ट्स को 1 टीस्पून इसको ले सकते हैं, यानी कि 5 ml के आसपास ले सकते हैं गर्म पानी के साथ, ल्यूकवार्म वाटर के साथ, और दिन में 3 बार एडल्ट्स के लिए। और अगर आप बच्चे के लिए इसको इस्तेमाल कर रहे हैं तो ½ टीस्पून यानी कि 2.5 ml बहुत है, ल्यूकवार्म वाटर के साथ दिन में 3 बार। और इसको कूल, ड्राई एंड डार्क प्लेस पे ही आप रखें तो ज़्यादा अच्छा है। इसकी कंपनी का नाम है IMPCL एम वसाको सिरप, इसका नाम है। और अगर हम बात की जाए इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट की तो जून 25 एंड एक्सपायरी डेट है मई 28। 3 साल का टाइम जोन है जिसके बीच में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। 200 ml की बोतल है और यहाँ पे देखो मैंने जो लिखा था डोजेज वो यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी किया है। एडल्ट्स के लिए, चिल्ड्रंस के लिए 5 ml एंड 2.5 ml, एंड यहाँ पे लिखा है दिन में 3 बार, राइट। एंड MRP इस पर इसलिए लिखा गया क्योंकि ये है इस सरकारी अस्पताल से मैंने ली थी दवाई, तो यहाँ पे लिखा है गवर्नमेंट सप्लाई नॉट फॉर सेल। और इसको बनाया है इंडियन मेडिसिन फार्मास्यूटिकल कॉरपोरेशन लिमिटेड ने, इनकी सरकारी कंपनी है जिन्होंने इसको बनाया है। और इसको मैंने लगभग आधा ही इस्तेमाल किया होगा और मेरी जो कफ कोल्ड की समस्या थी वो ख़त्म हो गई। तो ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। आप इसे डायरेक्ट दुकान से भी ले सकते हैं या सरकारी अस्पताल में जाके आप डॉक्टर से भी लिखवा सकेंगे तो शायद वो भी ये सिरप या इससे मिलता जुलता दूसरा सिरप आपको प्रिस्क्राइब करे। अगर आपको इस प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी और क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। और अगर किसी और पर्टिकुलर वीडियो चाहिए किसी और टॉपिक पे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड प्लीज़ सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल फॉर मोर सच वीडियोज लाइक दिस। थैंक यू वेरी मच। हैव अ ग्रेट डे टू यू।